Dear students, welcome to our new lecture in the series of aromatic electrophilic substitution reactions. In this series, we have seen about different types of aromatic compounds and also the electrophilic substitution reactions in this. In this, we have seen particularly the nitration reaction. We have also seen sulfonation on benzene. Then we have seen halogenation. And in last lecture, we had seen Friedel-Crafts acylation and alkylation reactions on benzene as a substrate. So for all this, we had used benzene ring as the substrate. And we know that benzene ring is a uniform. It has all the six carbon atoms identical. And hence, there will not be any directing effects that are present on the other aromatic compounds. Like, for example, if we have a benzene ring, then in this benzene ring, all the six carbon atoms are identical to each other. They are equivalent to each other. But instead of that, if we take a monosubstituted benzene ring, monosubstituted benzene ring means that it has one substituent present in the ring. One of the carbons, hydrogen, is replaced by any another group. Now, depending on this group, we can have different electrophilic substitution reaction. In this, particularly when we are having one substitution is present on the benzene ring, the carbon atoms are no longer identical. What was the case in benzene? That all the six carbon atoms in benzene were identical to each other. So the incoming group, incoming electrophile, can be can be attacked by any of these six carbon atoms, but that is not the same when it is a monosubstituted benzene ring. Monosubstituted benzene rings mein hamare paas ye jo six carbon atoms hote hain benzene ke, inke four classes ho jate hain, four different types of कार्बन एटम्स हो जाते हैं, जिसमें कि जहां पे हमारा सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होता है उस कार्बन को हम बोलते हैं इप्सो कार्बन। ये कार्बन जो है हमारा, ये कार्बन होता है इप्सो कार्बन। फिर जो उसके जस्ट बाजू वाले जो कार्बन होते हैं, ये कार्बन या फिर ये कार्बन, ये दोनों ही कार्बन जो है हमारे, ये कार्बन होते हैं ऑर्थो कार्बन। और पोजिशन को हम बोलते हैं ऑर्थो पोजिशन, वी कॉल दिस पोजिशन एज ऑर्थो पोजिशन और ऑर्थो कार्बन। उसके बाजू में जो होते हैं, जो थर्ड पोजिशन पे होते हैं विथ रिस्पेक्ट टू सब्स्टिट्यूएंट, ये अगर सब्स्टिट्यूएंट हमारा एक नंबर पे है तो दो नंबर वाला जो कार्बन होता है वो हमारा ऑर्थो कार्बन होता है, आइदर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड और ऑन द राइट हैंड साइड। अगर दो नंबर पे जो आएगा, दैट वी विल कॉल इट एज ए ऑर्थो कार्बन। अगर हम नॉमिनक्लेचर इस तरह से करें तो ये दो, ये दिस विल बी थ्री फोर फाइव एंड दिस विल बी अवर सिक्स। सो टू एंड सिक्स, ये दोनों हमारे ऑर्थो पोजिशन हुए। सेकेंड कार्बन एंड सिक्स कार्बन आर ऑर्थो पोजिशन। फर्स्ट कार्बन इज ए इप्सो कार्बन, जहां पर कि हमारा ऑलरेडी सब्स्टिट्यूएंट एक प्रेजेंट होता है। थर्ड कार्बन जो है, दिस थर्ड कार्बन एंड फिफ्थ कार्बन आर आइडेंटिकल, सेकेंड एंड सिक्स आर आइडेंटिकल, थर्ड एंड फिफ्थ आर ऑल्सो आइडेंटिकल। दिस थर्ड एंड फिफ्थ कार्बन आर नोन एज मेटा कार्बन और दे आर कॉल्ड एज मेटा पोजिशन। These are called as meta positions or meta carbon atoms with respect to this substituent. So, ये हमारा meta positions हुआ, let this be our B carbons, और हमारा जो last वाला बचा हुआ fourth carbon, ये carbon को हम बोलते हैं para carbon और para position. This is para position with respect to X. तो इस X के जो carbon होता है उसके exact opposite वाला जो carbon होगा, that we call it as a पैरा पोजिशन। उसके बाजू वाले जो कार्बन होंगे वो ऑर्थो पोजिशन होंगे, उसके नेक्स्ट वाले जो होंगे वो मेटा पोजिशन होंगे। अगर हमने इस तरह से निकाला तो ये ऐसे होगा। अगर हम इसको सब्स्टिट्यूएंट्स को अगर हम ऊपर के कार्बन पे ना निकाल करके हम साइड में यहाँ पे अगर हम सब्स्टिट्यूएंट रखते हैं तो भी रिलेशनशिप सेम रहेगी। रिलेशनशिप सेम मीन्स ये जो कार्बन एटम है जहां पर एक्स सब्स्टिट्यूएंट ऑलरेडी प्रेजेंट है, इसे हम बोलते हैं इप्सो कार्बन। ये हमारा इप्सो पोजीशन हुआ। उसके जो बाजू वाले दो कार्बन हैं, दिस एंड दिस कार्बन, ये हमारे हुए ऑर्थो पोजीशन। दीज आर ऑर्थो पोजीशन और ऑर्थो कार्बन एटम्स, वाइल दिस टू, ये हमारे हुए थर्ड पोजीशन विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। एक्स वाला ये जो कार्बन है इप्सो कार्बन, यहां से ये थर्ड पोजिशन पे, ये वन टू एंड थ्री, या फिर इधर से अगर गिने तो वन टू एंड थ्री,
So these we call it as the metapositions. These are our metacarbons or metaposition. While ये जो हमारा है ये 1-4 position हुआ fourth carbon. If this is our 1, then 1, 2, 3, and 4. So ये जो carbon हुआ ये हमारा para position हुआ या para carbon atom हुआ. So this is how we can nomenclate it irrespective of कि हम x को ऊपर की तरफ निकाले या x को side में निकाले. X वाला जो carbon होगा उसे हम ipso बोलेंगे. उस ipso carbon के बाजू वाले जो carbon होंगे उनको हम बोलते हैं ortho carbons. उनके नेक्स्ट वाले मेटाकार्बन्स एंड उनका नेक्स्ट वाला जो होता है वो पैरा. पैरा एंड इप्सो एक एक होते हैं और ऑर्थो एंड मेटा के दो दो कार्बन एटम्स होते हैं. सो टोटल वी हैव 6 कार्बन एटम्स. ऑर्थो एंड मेटा आर 2-2 ईच. मेटा पोजीशन पे थर्ड एंड फिफ्थ कार्बन एटम्स होते हैं. ऑर्थो पोजीशन पे सेकेंड एंड सिक्स कार्बन एटम होते हैं. पैरा पोजीशन पे फोर्थ कार्बन और इप्सो पोजीशन पे फर्स्ट कार्बन. सो ओवरऑल वी हैव 6 कार्बन एटम्स अकाउंटेड of the benzene rings. So यहाँ पर क्या होता है कि जब भी हमारे पास एक substituent आता है तो substituent आने के बाद में हमारे पास ये चार category के carbon atoms हो गए. जो कि substituent नहीं था तब ये सारे same थे, identical थे. Now it has been distributed into 4 different categories: ipso carbon, ortho carbon, meta carbon and para carbon. इसकी वजह से इनके जो reactions होते हैं वो अलग अलग positions पे होते हैं depending on कि x का characteristic क्या है. जो हमारा इनकमिंग ग्रुप है, इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल है, वो इलेक्ट्रोफाइल कहां पर जाएगा? एदर इट विल गो टू ऑर्थो, मेटा, पैरा और इप्सो कार्बन विल बी डिसाइडेड बाय द एक्स दैट इज प्रेजेंट ओवर हियर. तो हमारा एक्स है वो डिसाइड करेगा कि कहां पर कौन से पोजीशन पर हमारा इनकमिंग ग्रुप आएगा. दैट इज हाउ कि अगर हम क्लासरूम में बैठे हैं और कोई हमारा बाहर से एक नया स्टूडेंट आता है तो वो नया स्टूडेंट कहाँ बैठेगा ये डिसाइड कौन करेगा? जो क्लासरूम के अंदर जो बैठे हुए हैं वो डिसाइड करेंगे कि नया वाला स्टूडेंट आकर के किस बेंच पे जाके बैठेगा. सो दैट इज व्हाट वी हैव इट ओवर हियर कि हमारा जो सब्स्टिट्यूएंट है ऑलरेडी प्रेजेंट है सब्स्टिट्यूएंट. तो दैट सब्स्टिट्यूएंट विल डिसाइड कि हमारा इनकमिंग जो दूसरा वाला सब्स्टिट्यूएंट आ रहा है अंदर वो कहाँ पर जाएगा. So that is how this mono-substituted benzenes are looking like. If there are mono-substituted benzenes, then it has 4 different types of or 4 different categories of carbon atoms. Ipso-carbon possessing 1 carbon, ortho-carbons possessing 2 carbons, that is second position and sixth position pe, meta-carbons, third and fifth carbon atoms hote hain benzene ke, and para-carbon, fourth carbon hota hai, ek hi hota hai usme. So this is our mono-substituted benzene rings. Now, the reaction, electrophilic substitution reaction will be decided by the substituent that is present on the benzene ring. जो हमारा substituent already present है benzene ring में, वो decide करेगा कि next incoming group है, वो कौन कहाँ पर आएगा, किस position पे जाएगा, वो decide होगा कि हमारा जो already present है, वो substituent वहाँ पर decide करेगा. So substituent जो होता है हमारा x जो substituent होता है, this x can be of 2 categories. X can be electron donor or x can be electron acceptor. Because our electrophilic substitution reaction है हमारा ये electrophilic substitution reaction में क्या होता है? There is a electrophile that is incoming. So electrophile जब अंदर आ रहा है and we know that the electrophile is an electron deficient species. हमारे पास जो incoming group है उसके पास electrons नहीं है. So वो कहाँ जाएगा? जहाँ पर ज्यादा electrons होंगे वहाँ पर वो जाएगा. जिसके पास ज्यादा electrons होंगे, जो carbon atoms के पास ज्यादा electron होंगे वहाँ पर हमारा electron deficient carbon या हमारा जो electrophile है वो वहाँ पर जाकर attach होगा. So जो इनकमिंग ग्रुप है, इनकमिंग ग्रुप अगर इलेक्ट्रॉन डोनर है, मींस जो हमारा सब्स्टिट्यूएंट है वो बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है. सो बेंजीन रिंग को इलेक्ट्रॉन्स अगर मिल रहे हैं एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स, तो बेंजीन रिंग का कैपेसिटी इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करने का ज्यादा हो जाता है. अगर हमारा ओवरऑल रिएक्शन है, इफ सपोज वी हैव सब्स्टिट्यूटेड मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन रिंग रिएक्टिंग विद वाई प्लस एंड वी आर गेटिंग something like this.
सो अभी ये जो वाई हमारा आया है, ये वाई ऑर्थो पर जाएगा, मेटा पे आएगा या फिर पैरा में आएगा, ये डिसाइड करेगा कि ये एक्स ग्रुप क्या है। अगर एक्स ग्रुप हमारा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है, सो अगर एक्स हमारा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है, तो इट विल डोनेट इलेक्ट्रॉन्स इनटू द बेंजीन रिंग। बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, तो ये बेंजीन रिंग वाई प्लस को या हमारा इलेक्ट्रोफाइल जो है उसको अटैक ज्यादा फास्ट करेगा। इलेक्ट्रॉन्स को अगर बेंजीन रिंग में ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है तो वो अटैक फास्ट करेगा, एंड हमारा वाई जो है वो ऑर्थो या पैरा पोजिशंस पर आता है। हाउ इट कम्स दैट वी विल सी इट लिटिल लेटर। लेकिन हमारा अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो वो क्या करेगा, जो हाँ कैपेसिटी है बेंजीन रिंग की इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करने की, उसको वो बढ़ाता है, कैपेसिटी को बढ़ाता है, बिकॉज हमारा जो बेंजीन रिंग है ये इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम है, इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम है, और ये अटैकिंग सिस्टम है। अटैकिंग सिस्टम है मीन्स उसके पास इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा होने चाहिए। सो अगर हमारा एक्स इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है बेंजीन रिंग को, तो बेंजीन के पास इलेक्ट्रॉन्स बढ़ जाते हैं, एंड इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते हैं तो वो एक्टिवेट हो जाता है, इलेक्ट्रोफाइल को अटैक ज्यादा फास्ट करता है। मीन्स कि जो इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप्स हैं, दिस डोनर ग्रुप्स वी कॉल इट एज एक्टिवेटिंग ग्रुप्स, दिस वी कॉल इट एज एक्टिवेटिंग ग्रुप्स। वाइल जो दूसरे होते हैं टाइप के, कि जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर मीन्स जो हमारा एक्स ग्रुप है, एक्स ग्रुप विल टेक अवे द इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम बेंजीन रिंग टुवर्ड्स इटसेल्फ। अगर एक्स हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, या फिर ऐसा ग्रुप है जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स उसमें अटैच्ड है, तो वो पुल करेगा इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ में, इलेक्ट्रॉन्स बेंजीन से अपनी तरफ में पुल करेगा, तो बेंजीन इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट हो जाएगा। जो उसके पास ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन क्लाउड था, उसमें से थोड़े से इलेक्ट्रॉन्स बेंजीन की सब्स्टिट्यूएंट की तरफ थोड़ा सा शिफ्ट हुआ, थोड़ा सा बेंजीन की तरफ से बाहर गया, मीन्स बेंजीन के पास अपना इलेक्ट्रॉन थोड़े से कम हो गए। सो कम हो गए तो वो अटैक करने का इतना फास्ट नहीं हो पाएगा, मीन्स कि वो थोड़ा सा डीएक्टिवेट हो जाता है। सो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ग्रुप्स, अगर एक्स हमारा जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है, तो दैट वी कॉल इट एज ए डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। अगर एक्स हमारा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, देन दैट ग्रुप वी कॉल इट एज ए दैट फंक्शनल ग्रुप इज कॉल्ड एज ए डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। सो हमारे पास दो सब्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, एक होता है एक्टिवेटिंग सब्स्टिट्यूएंट और दूसरा होता है डीएक्टिवेटिंग सब्स्टिट्यूएंट्स। नाउ व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ दिस सब्स्टिट्यूएंट्स ऑन द रिंग्स एज वेल एज ऑन द रिएक्टिविटी, दैट वी विल सी इफ देयर इज एन एक्टिवेटेड एरोमेटिक रिंग्स। एक्टिवेटेड एरोमेटिक रिंग्स मीन्स कि हमारा जो एक्स ग्रुप है, वो एक्स हमारा इलेक्ट्रॉन डोनर, एक्स जो है हमारा यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट जो प्रेजेंट है, दैट इज डोनेटिंग इलेक्ट्रॉन इन साइड द बेंजीन रिंग। सो इलेक्ट्रॉन्स बेंजीन रिंग की तरफ में आ रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स का जो क्लाउड है या डेंसिटी है, वो बेंजीन रिंग में बढ़ता है, एंड इसकी वजह से ये अटैक ज्यादा फास्ट कर सकता है, मीन्स इट गेट्स एक्टिवेटेड, एरोमेटिक रिंग गेट्स एक्टिवेटेड। एंड वी हैव फंक्शनल ग्रुप्स सच एज ओएच माइनस और हाइड्रोक्सी ग्रुप्स और ईथर ग्रुप्स, सिमिलरली एनएच टू और सब्स्टिट्यूटेड अमीन्स आर ऑल इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स। दीज आर ऑल इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स एंड दीज आर ऑल ऑल्सो कॉल्ड एज एक्टिवेटिंग ग्रुप्स। ये हमारे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स भी है और ये हमारे एक्टिवेटिंग ग्रुप्स भी होते हैं। सो दीज आर ऑल कॉल्ड एज एक्टिवेटिंग ग्रुप्स। दे इंक्रीज द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इन साइड द बेंजीन रिंग। लाइक फॉर एग्जाम्पल, इफ वी टेक एन एग्जाम्पल ऑफ अनिलिन, अनिलिन में हमारा यहाँ पे एनएच टू ग्रुप होता है, तो दिस इज ए मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन। इसमें यहाँ पे नाइट्रोजन पर हमारे पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, सो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ डोनेट करेगा, सो दैट ये अगर डोनेट होता है तो ये इलेक्ट्रॉन का पेयर है वो यहाँ पर आ जाता है टू रेजोनेंस स्ट्रक्चर। सो व्हाट वी हैव ओवर हियर इज वी विल हैव अ स्ट्रक्चर लाइक, यहाँ पे हमारा नेगेटिव चार्ज आएगा बिकॉज ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन पर आ गए, सो नेगेटिव चार्ज यहाँ आएगा, यहाँ पे हमारा डबल बॉन्ड एनएच टू और प्लस चार्ज, ओवरऑल हमारा चार्ज जीरो होगा, वन प्लस एंड वन माइनस, सो टोटल इट विल बी जीरो चार्ज। फिर क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये यहाँ पर आएंगे, सो दिए डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन पर आ सकते हैं, सो वी विल हैव अ नेगेटिव चार्ज हियर, अ डबल बॉन्ड एंड अ डबल बॉन्ड हियर, यहाँ पे हमारा प्लस चार्ज। नेक्स्ट स्टेप में ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पर आएगा, सो वी विल हैव अ नेगेटिव चार्ज, दिस बॉन्ड इलेक्ट्रॉन शिफ्टेड ऑन दिस कार्बन एटम, सो वी विल हैव
double bond negative charge, double bond NH2 plus. So these are all resonance structures for us. So that the overall structure हमारा इसका क्या होगा बेंजीन रिंग का अगर आप ओवरऑल स्ट्रक्चर इसका निकालेंगे तो वी विल हैव अ यहां पर हमारा एक सिंगल बॉन्ड तो कंप्लीटली है ही दूसरा यहाँ ये सिंगल बॉन्ड ऑलरेडी है ही दूसरा डबल बॉन्ड इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होने के बाद में आता है सो वी आर शोइंग इट एज अ डॉटेड सो दैट हियर वी विल हैव अ डेल्टा पॉजिटिव चार्ज बिकॉज वी हैव अ पॉजिटिव हियर एंड हियर न्यूट्रल तो डेल्टा पॉजिटिव चार्ज बाकी एक्सो कार्बन पर कोई चार्ज यहाँ पे नहीं आता है ऑर्थो पोजिशन पर हमारे पास चार्ज आता है दिस इज ऑर्थो कार्बन दिस इज ऑल्सो ऑर्थो कार्बन सो वी विल हैव अ नेगेटिव चार्ज ऑन ऑर्थो सो डेल्टा नेगेटिव चार्ज वहां पे मेटा पोजिशन पर हमारा कहीं पर भी कोई चार्ज नहीं आता है सो मेटा ऐसे ही रहेंगे पैरा पोजिशन में यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आता है सो हियर वी विल हैव अगेन अ डेल्टा नेगेटिव चार्ज सो दिस इज ओवरऑल the structure of aniline stabilization where it is a electron donating effect is there and this effect is a plus R effect because it is lone pair of electron is getting shifted inside the ring through resonance so it is a electron donating through resonance or plus R effect is being shown over here because of NH2 similar things we can show it for phenol also फिनॉल में भी ऑक्सीजन पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो उसमें से एक पेयर ऑफ लोन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहां शिफ्ट होगा एंड वी विल हैव अ सिमिलर रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स फॉर फिनॉल्स आल्सो यहां से इलेक्ट्रॉन्स इधर आएंगे एंड डबल बॉन्ड शिफ्ट होगा Here we will have a plus charge. ये electrons फिर यहाँ shift होंगे and double bond के electrons इस carbon पर आ जाएंगे. We will have another structure. Negative charge over here. Double bond OH plus. So overall structure हमारा जो होगा वो होगा. We will have a rotating double bonds. यहाँ पर हमारा एक single bond फुल फाइनल होगा एक डॉटेड वी विल हैव अ डेल्टा पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर हमारा ऑर्थो पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज है दो ऑर्थो पोजीशंस पर देन वी हैव अ पैरा पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज है मेटा पे यहाँ पे कुछ नहीं है एंड दिस इज आल्सो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग प्लस आर इफेक्ट सिमिलर थिंग वी कैन शो इट फॉर ईथर्स आल्सो ओ सी एच थ्री यहां पर भी हमारे पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, सो ये डोनेटेबल है यहां नेगेटिव चार्ज वी विल हैव डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री प्लस देन ये इस तरफ में शिफ्ट होगा वी विल हैव नेगेटिव चार्ज डबल बॉन्ड्स This will be shifted here, this will be shifted on this side, so negative charge here, a double bond, OCH3. Overall structure is similar to what we have seen it for the aniline and phenol. The delta positive, यहाँ पे ऑर्थो पोजिशंस पर डेल्टा नेगेटिव and para position per delta negative no charge on the meta positions so this is also again a plus R what we can see is in these structures mein, this is our aniline this is phenol and this is ether or we call it as a methoxy benzene or anisole So anisole, phenol as well as we have a
अनिल। सो इनके जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये स्ट्रक्चर्स में हमारे पास यहाँ पर प्लस आर इफेक्ट है तीनों में, एंड व्हाट वी आर गेटिंग ओवर हियर इज जो ये हमारा न्यूट्रल स्पीशीज है, ये डेफिनेटली ज्यादा स्टेबल होंगे कंपेयर टू ये जो चार्ज स्पीशीज है, उनसे ये न्यूट्रल स्पीशीज ज्यादा स्टेबल होंगे। सो मेजोरिटी ऑफ टाइम स्ट्रक्चर विल बी इन दिस पर्टिकुलर फॉर्म, लेकिन कुछ प्रपोर्शंस इनके ये चार्ज फॉर्म में भी होंगे। इसकी वजह से यहाँ पे हम डेल्टा नेगेटिव एंड डेल्टा पॉजिटिव चार्जेस यहाँ पे दिखाते हैं, मीन्स स्मॉल पॉजिटिव एंड स्मॉल नेगेटिव चार्ज। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि इन दिस स्ट्रक्चर्स व्हाट वी कैन ऑब्जर्व इज दैट कि ऑर्थो पोजिशंस पर और पैरा पोजिशन पर, ये तीन कार्बन्स पर इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी है वो ज्यादा हो रहा है कंपेयर टू मेटा या इप्सो कार्बन। ये तीन कार्बन के कंपैरिजन में ऑर्थो कार्बन्स एंड पैरा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी बढ़ रहा है, मीन्स कि इलेक्ट्रॉन जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स हैं, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप पर्टिकुलरली ऑर्थो और पैरा कार्बन पर ही इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाते हैं, मेटा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं बढ़ाते हैं। सो यहाँ पे जो एक्टिवेटिंग ग्रुप्स हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स हमारे एक्टिवेटिंग ग्रुप्स होते हैं, ये एक्टिवेटिंग ग्रुप्स एक्टिवेट करते हैं बट सिर्फ ऑर्थो और पैरा पोजिशन को ही एक्टिवेट करते हैं, मेटा पोजिशन को वो कुछ नहीं करते। सो यहाँ पे जो एक्टिवेटेड होते हैं वो एक्टिवेटेड कार्बन होते हैं ऑर्थो एंड पैरा। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट दिस एक्टिवेटिंग ग्रुप्स विल एक्टिवेट ऑर्थो एंड पैरा कार्बन्स आर एक्टिवेटेड व्हाइल इट इज नॉट अफेक्टिंग एनीथिंग टू द मेटा पोजिशंस। मेटा पोजिशंस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ ऑर्थो और पैरा कार्बन्स पर ही एक्टिवेशन होता है, उनका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ता है। मीन्स कि जब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा, तो अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है या एक्टिवेटिंग ग्रुप है, तो वो एक्टिवेटिंग ग्रुप ऑर्थो और पैरा कार्बन की कैपेसिटी बढ़ाता है अटैक करने की, बिकॉज उनको एक्टिवेट करता है, उनके इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाता है, और इसकी वजह से वो अटैक कर सकते हैं फास्ट कंपेयर टू मेटा पोजिशन। कंपेयर टू मेटा पोजिशन ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन फास्ट अटैक करेंगे बिकॉज दे आर एक्टिवेटेड नाउ, दे हैव हायर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देन दी मेटा पोजिशन। एक्टिवेशन ग्रुप कैन बी डन नॉट ओनली बाय द रेजोनेंस इफेक्ट बट इट कैन बी डन बाय अदर फिनोमिनन्स आल्सो। देयर कैन बी कॉम्बिनेशन ऑफ टू लाइक इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग इंडक्टिव इफेक्ट एंड इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग रेजोनेंस इफेक्ट, दैट इज इट मे हैव अ प्लस आर इफेक्ट एज वेल एज माइनस आई इफेक्ट। माइनस आई मीन्स इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है, इंडक्टिवली इट इज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, लेकिन रेजोनेटिंगली इट इज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग। एग्जाम्पल फॉर दिस कैन बी अ क्लोरोबेंजीन मॉलिक्यूल। क्लोरोबेंजीन में क्लोरीन इज अ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, सो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, सो इट विल बी विड्रॉइंग द इलेक्ट्रॉन टूवर्ड्स इट सेल्फ फ्रॉम बेंजीन रिंग इंडक्टिवली, लेकिन इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो डोनेटेबल होते हैं, सो इट डोनेट्स द लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स वाया रेजोनेंस। सो इट विल डोनेट द इलेक्ट्रॉन्स वाया रेजोनेंस एंड वी विल हैव सिमिलर रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बट द डेंसिटी विल बी लिटिल लेसर देन दैट ऑफ द अनिलिन्स। अनिलिन में या फिर फिनॉल्स में भी ये फिनोमिनन होता है बिकॉज ऑक्सीजन इज ऑल्सो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन कार्बन एंड नाइट्रोजन इज ऑल्सो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन कार्बन, सो सिमिलर फिनोमिना इज एग्जिस्टिंग इन फिनॉल्स एंड अनिलिन्स ऑल्सो। यहां पर भी हमें ये रेजोनेंस स्टेबिलाइज्ड स्ट्रक्चर्स मिलते हैं where the more electronegative atom is having positive charge and the carbon atoms will be having negative charge, which is slightly unstable, lekin still there is some possibility for that, so it will be showing stabilization, activation will be there. This will be our Cl, delta positive charge, delta negative on ortho and para positions.
Similar to this, we can also have hyperconjugation effect also, which can be electron or which can be activating the benzene ring. Hyperconjugation, we can see it like toluene molecule. If we have a CH3, that CH3 can be shown as CH2H, such that ye electrons yahan pe shift honge and this will be coming over here. So we will have this effect, we call it as a hyperconjugation effect. Yahan pe negative charge, we will have a double bond, a double bond CH2, or H yahan pe side mein hi rehta hai, kahin bahar nahi jata hai, ye yahin par baju mein aise hi rehega. It will not go out, it will not get completely detached. Ye electrons yahan shift honge. तो चार्ज यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज ग्रुप में नहीं होता है, बेंजीन रिंग के सब्स्टिट्यूएंट पे भी नहीं होता है, इट विल बी डिटैच्ड हाइड्रोजन के ऊपर वो चार्ज रहेगा वहां पर. दिस विल बी ओवरऑल this can be shown for all the hydrogens. So we are showing the dotted lines for all three hydrogens. All three hydrogens will possess a delta positive charge, because yahan pe sirf ek hi hydrogen donatable nahi hai, tino hydrogens donatable hote hain. And we will have delta negative charge as usual on the ortho and para positions. Meta position par yahan pe effect nahi hota hai. So ye hamara plus R effect, yahan pe hamara plus R effect एंड माइनस आई इफेक्ट. तो दोनों होता है, माइनस आई इफेक्ट भी होता है और प्लस आर इफेक्ट भी यहाँ पे होता है. इन क्लोरोबेंजीन टोलविन में हमारा प्लस आर इफेक्ट ही होता है. सो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अगर होता है तो वो ऑर्थो और पैरा कार्बन को एक्टिवेट करता है. दैट वी नीड टू रिमेंबर इट, दैट इफ देर इज ए इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप और इफ देर इज एन एक्टिवेटिंग ग्रुप. एक्टिवेटिंग ग्रुप अगर हमारे बेंजीन रिंग में सब्स्टिट्यूशन में है तो वो ऑर्थो और पैरा पोजीशन को एक्टिवेट करेगा, मेटा को कुछ नहीं करेगा. तो दैट वाज अबाउट द एक्टिवेटेड एरोमेटिक रिंग्स. नाउ वी कैन सी अबाउट द डीएक्टिवेटेड एरोमेटिक रिंग्स. दैट इज इफ अ सब्स्टिट्यूएंट दैट इज प्रेजेंट ऑन द बेंजीन रिंग, इफ दैट सब्स्टिट्यूएंट इज अ डीएक्टिवेटिंग सब्स्टिट्यूएंट, दैट इज इफ अवर एक्स इज इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग. Deactivating groups can be like nitro, or we can have an aldehyde, and we can have ketone, we can have carboxylate, we can have cyanide, esters, and so on. So we can have lot many groups which are deactivating groups or electron withdrawing groups. Let us have an example of nitrobenzene. Nitrobenzene can be written as double bonded O and O. Here there will be a positive charge, here there will be a negative charge on the oxygen. So isme kya hota hai, nitro group is an electron withdrawing group, so it will withdraw the electrons towards itself from the बेंजीन रिंग वाया रेजोनेंस. तो यहां से इलेक्ट्रॉन इस तरफ में आएंगे एंड दिस इलेक्ट्रॉन विल शिफ्ट ओवर हियर, सो दैट वी विल हैव अ रेजोनेंस स्ट्रक्चर एज अ प्लस चार्ज ओवर हियर. एज द इलेक्ट्रॉन आर शिफ्टिंग बाहर की तरफ में शिफ्ट हो रहे हैं, सो इस कार्बन के इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहे हैं. सो ये कार्बन के इलेक्ट्रॉन लॉस हुए मीन्स प्लस चार्ज वहां पर आएगा. We will have a double bond nitrogen, single bonded oxygen possessing negative charge, single bonded oxygen possessing negative charge, or nitrogen per positive. So we have overall two negative and two positive charges. पहले हमारे पास एक negative एक positive था, अब हमारे पास दो negative और एक positive charge है. Over
ओवरऑल न्यूट्रल स्पीशीज है, दो नेगेटिव एंड दो पॉजिटिव चार्जेस, सो ओवरऑल जीरो चार्ज होता है। तो अभी क्या होगा कि ये पॉजिटिव चार्ज को स्टेबिलाइज करने के लिए ये डबल बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट होता है, एंड वाया रेजोनेंस में ये डबल बॉन्ड उधर शिफ्ट होगा एंड वी विल हैव अ स्ट्रक्चर एज कि पॉजिटिव चार्ज यहाँ से इस तरफ में आएगा, बिकॉज ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हुआ तो यहाँ का जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो उधर शिफ्ट हो गए, सो हियर वी विल हैव अ पॉजिटिव चार्ज, अ डबल बॉन्ड एंड अ डबल बॉन्ड हियर, यहाँ पे डबल बॉन्ड नाइट्रोजन ऑक्सीजन, so here we will have this where the double bond now shifts over here, we will have plus charge over here, double bond nitrogen oxygen, so this will be and overall structure iska kya hoga, we will have the final overall structure for this as a benzene ring with a nitro group having one dotted bond, another one over here, O, then we have a delta negative charge, this will have a delta negative charge, delta positive charge, यहाँ पे हमारा ऑर्थो पर we have a positive charge on ortho and para position par or positive charge, so it is a delta positive on ortho and para. What is difference here is ki jo hamara activating group tha, activating group mein hamare paas ortho and para position par negative charge hota tha, means unki electron density badhti thi, deactivating groups mein wahi par positive charge aa raha hai, means unka electron density kam ho raha hai, electron density kam ho raha hai means it is getting deactivated, उसका जो अटैक करने का जो कैपेसिटी है वो कम हो जाता है, उसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हुआ मीन्स उसका अटैक करने का कैपेसिटी हमारा कम हो जाता है यहाँ पर, एंड दैट इज व्हाट वी से डीएक्टिवेटिंग एरोमेटिक ग्रुप्स। सो ओवरऑल यहाँ पर क्या होगा कि पैरा एंड ऑर्थो पोजिशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी, मीन्स जो हमारा इलेक्ट्रोफाइल है वो प्रिफर करेगा मेटा पोजिशन को, बिकॉज कंपेयर टू ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन मेटा पे कोई फर्क नहीं पड़ा, मेटा एक्टिवेटेड नहीं हुआ है, लेकिन पैरा एंड ऑर्थो पोजिशन डीएक्टिवेट हो गए, पैरा एंड ऑर्थो पोजिशन का एनर्जी जो अटैक करने का कैपेसिटी है वो कम हो गया है, इसकी वजह से कंपेरिजन में ऑर्थो पैरा के कंपेरिजन में मेटा पोजिशन पर एक्टिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, एंड दैट इज वाई इलेक्ट्रोफाइल जो होगा वो मेटा पोजिशन पर आएगा, नॉट एट दी ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन इफ इट इज ए डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। वी कैन टेक अनदर एग्जाम्पल, लाइक फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव एन एल्डिहाइड लाइक अ बेंजाल्डिहाइड, ये इलेक्ट्रॉन डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट होंगे एंड वी हैव इलेक्ट्रॉन शिफ्टिंग टूवर्ड द मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ऑक्सीजन, here a positive charge, double bond C O minus H, this shifts over here, positive charge, double bond carbon oxygen minus and hydrogen, so overall iska jo structure hoga that will be similar to nitrobenzene where we will have a double bonded oxygen, delta negative on oxygen, delta positive at ortho positions and delta positive at para positions, तो मेटा पोजीशन पर यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ है, सिर्फ ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई है, मींस उनका जो अटैक करने का कैपेसिटी है वो कम हो गया है फॉर ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन। यहाँ पे क्या हो रहा है, वी विल हैव अ इंडक्टिव इफेक्ट माइनस आई इफेक्ट एंड ऑल्सो वी विल हैव अ माइनस आर इफेक्ट, यहां पर भी हमारा इंडक्टिव इफेक्ट भी होता है एंड
रेजोनेंस इफेक्ट भी होता है. सो माइनस आर एंड माइनस आई इफेक्ट बोथ इन दिस डायरेक्शन. सो दिस कैन बी शोन फॉर साइनाइड ऑल्सो. जस्ट फॉर होमवर्क यू ट्राई इट फॉर साइनाइड. दिस इज आवर स्ट्रक्चर फॉर साइनाइड. वी कैन ट्राई इट एज ट्रिपल बॉन्डेड नाइट्रोजन. यहां से इलेक्ट्रॉन्स इस तरफ में शिफ्ट होंगे एंड दिस इलेक्ट्रॉन विल शिफ्ट ओवर हियर एंड वी विल हैव द रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स फॉर दिस. ये आप ड्रॉ करो एंड से टू मी हाउ दिस कैन बी डन. नाउ व्हेन एवर वी आर हैविंग दिस सब्स्टिट्यूएंट्स देन व्हाट वी हैव सीन इज दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ सब्स्टिट्यूएंट्स आर प्रेजेंट. वन इज एन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग सब्स्टिट्यूएंट and other is a electron withdrawing substituent. So if for example we have same reaction like say nitration reaction, a simple nitration reaction of two different substituted benzene rings. Let's say first is a phenol and second is a nitrobenzene. Phenol और nitrobenzene का हम reaction कर रहे हैं, नाइट्रेशन कर रहे हैं. HNO3 प्लस H2SO4 एज ए रिएजेंट. दोनों ही में हम सेम रिएजेंट डाल रहे हैं, सेम कंडीशंस रख रहे हैं, सेम नाइट्रेटिंग मिक्सचर वी आर एडिंग इट. बट यहां पर जो होगा ये फिनॉल है, फिनॉल में हाइड्रोक्सी ग्रुप इज ए इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप. सो इट इज ए एक्टिवेटिंग सब्स्टिट्यूएंट. सो एक्टिवेटिंग ग्रुप होता है यहां पे. सो एक्टिवेटिंग ग्रुप की वजह से क्या होगा, दिस विल हैव ए डेल्टा नेगेटिव एंड अ डेल्टा नेगेटिव एट ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन. सो ऑर्थो और पैरा पोजिशन पर हमारे पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी. सो दिस विल अटैक दी नाइट, दिस विल अटैक द एनओ टू प्लस और इलेक्ट्रोफाइल मोर एफिशियंटली दैन द मेटा पोजिशन. एंड इसकी वजह से इनका जो प्रोडक्ट्स होता है वो प्रोडक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन होगा. That will be, we will have a ortho-nitrophenol, then we can have a meta-nitrophenol, जहां पर कि वन थर्ड पोजिशन पर हमारे दो सब्स्टिट्यूएंट है. ये आजू बाजू वाले कार्बन पर है तो इट इज ए ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल. ये वन थ्री पोजिशन पर है, दिस इज वन टू एंड थर्ड कार्बन पर है. सो वन थ्री कार्बन मेटा होता है, वन टू वाले जो होते हैं वो हमारा होता है ऑर्थो कार्बन, ऑर्थो सब्स्टिट्यूएंट्स. एंड इफ इट इज वन फोर देन वी कॉल इट एज ए पैरा सब्स्टिट्यूशन. सो दिस विल बी अवर पैरा नाइट्रो फिनोल. दिस इज वन टू थ्री एंड फोर, फोर्थ कार्बन पर सेकेंड सब्स्टिट्यूएंट होगा तो पैरा. बट नाउ व्हेन इट इज ए फिनॉल इज देयर एन एक्टिवेटिंग ग्रुप होता है तो जो ऑर्थो नाइट्रो फिनॉल होता है दैट ऑर्थो नाइट्रो फिनॉल इज फॉर्म्ड ए बाय 50 to 55%. सिमिलरली जो पैरा हम सब्स्टिट्यूएंट होता है वो फॉर्म होता है 45 to 50% रेशियो में. एंड जो मेटा नाइट्रोफिनॉल है दिस इज ओनली फॉर्म्ड इन ट्रेसेस. ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल इज 50 to 55%, पैरा नाइट्रोफिनॉल इज फॉर्म्ड इन 45 to 50%, वाइल मेटा नाइट्रोफिनॉल is formed only in trace quantities, not in a higher quantities. So यहाँ पे preferentiation जो होता है, that preferentiation we can make it out that there is a preference for ortho and para position only, not for meta position, because it is an activating group is present. Activating group है तो वो ortho and para positions को activate करता है, meta position को activate नहीं करता है. इसकी वजह से जो इलेक्ट्रोफाइल है वो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर ही जाता है जो कि एक्टिवेटेड होते हैं. एंड दैट इज हाउ द रिएक्शन इज हैपनिंग एट ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन. दिस टाइप ऑफ सब्स्टिट्यूएंट्स वी कॉल इट एज ए ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग सब्स्टिट्यूएंट्स. दिस टाइप ऑफ सब्स्टिट्यूएंट्स आर कॉल्ड एज ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग सब्स्टिट्यूएंट्स, बिकॉज ये जो सब्स्टिट्यूएंट्स ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, एक्टिवेटिंग ग्रुप्स अगर बेंजीन रिंग में प्रेजेंट होते हैं तो ये दूसरे जो ग्रुप्स आते हैं उनको ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर डायरेक्शन करते हैं, ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर आने देते हैं, मेटा पर नहीं आने देते. दूसरे
दूसरा जो है नाइट्रेशन ऑफ नाइट्रोबेंजीन. वी नो दैट नाइट्रोबेंजीन में जो नाइट्रो ग्रुप है दैट इज अ डीएक्टिवेटिंग ग्रुप. जस्ट नाउ वी हैव सीन इट दैट इट इज अ डीएक्टिवेटिंग ग्रुप. इट विड्रॉज द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फ्रॉम ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन. फ्रॉम ऑर्थो पोजिशन एंड फ्रॉम पैरा पोजिशन इट विड्रॉज द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी. सो इन तीन कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाती है. सो कम हो जाती है तो इनका जो कैपेसिटी है अटैक करने का वो कम हो जाता है. एंड मेटा का जो है वो सेम रहता है. मेटा में कोई चेंज नहीं होता है. मेटा पर बढ़ता नहीं है लेकिन मेटा वाला सेम रहता है और उसके बाजू वाले जो ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन है उनका कम हो जाता है. इसकी वजह से मेटा थोड़ा ज्यादा एक्टिवेटेड दिखता है. तो यहाँ पे जो नाइट्रेशन होगा, नाइट्रेशन में यहाँ पर भी हमें तीन टाइप के प्रोडक्ट्स बन सकते हैं. वन इज ए ऑर्थो डाइनाइट्रोबेंजीन, सेकेंड इज ए मेटा डाइनाइट्रोबेंजीन. बिकॉज ये नाइट्रेशन रिएक्शन है सो नाइट्रो ग्रुप यहाँ पर अंदर आएगा. एक नाइट्रो ग्रुप हमारा ऑलरेडी प्रेजेंट है, दूसरा आइदर इट विल कम इन द ऑर्थो पोजिशन और इन द मेटा पोजिशन और इट मे कम इन द पैरा पोजिशन. इट विल बी आइदर ऑर्थो मेटा और पैरा डाइनाइट्रो बेंजीन वी कैन गेट इट. नाउ द प्रोपोर्शंस फॉर दिस ऑर्थो पैरा मेटा डाइनाइट्रो बेंजीन आर दैट इट विल बी 6.4% फॉर ऑर्थो डाइनाइट्रोबेंजीन, 0.3% फॉर 0.3% फॉर पैरा डाइनाइट्रोबेंजीन एंड अबाउट 93.3% फॉर मेटा डाइनाइट्रोबेंजीन. सो एक्सक्लूसिवली वी कैन से दैट इट इज फॉर्मिंग मेटा डाइनाइट्रोबेंजीन. 93% होता है, 6.4% ऑर्थो डाइनाइट्रोबेंजीन होता है और बाकी ट्रेस क्वांटिटीज या 0.3% सिर्फ हमारा पैरा डाइनाइट्रोबेंजीन होता है. सो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं कि अगर कोई हमारा डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होता है तो ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप प्रेफरेंशियली इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को मेटा पोजीशन पर डायरेक्ट करता है. जो हमारा डीएक्टिवेटिंग ग्रुप जो प्रेजेंट होता है ऑलरेडी बेंजीन रिंग पर, वो बेंजीन रिंग पर जो इलेक्ट्रोफाइल आने वाला होता है उसे मेटा पोजीशन पर डायरेक्ट करता है, नॉट एट दी ऑर्थो और पैरा पोजीशन. सो दिस इज अवर मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप. All deactivating groups are meta directing groups. All activating groups are ortho para directing groups. So ये बातें हमें ध्यान में रखनी है. अगर हमारे पास activating group है, if we have an activating group present on the benzene ring, then that will be ortho para directing group. If it is a deactivating group is present, then it will be meta directing group. अगर ऑलरेडी डीएक्टिवेटिंग ग्रुप प्रेजेंट होगा तो वो मेटा पर ही जाएगा. नेक्स्ट वाला जो इलेक्ट्रोफाइल होगा वो मेटा पर ही जाएगा, इरेस्पेक्टिव ऑफ कि नेक्स्ट वाला जो है इनकमिंग ग्रुप वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग. इरेस्पेक्टिव ऑफ इट्स इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग कैपेसिटी, वो इन्फ्लुएंस होगा ऑलरेडी जो प्रेजेंट है उसके ऊपर ही इन्फ्लुएंस होगा, नॉट ऑन द इनकमिंग ग्रुप. लाइक फॉर एग्जाम्पल इफ वी हैव दिस X and if we are substituting adding Y plus over there and we are having it a product as X and Y. Y यहाँ पर कहीं पर भी आ सकता है. ये Y की characteristic नहीं है कि ये वो कहाँ पर जाएगा, ऑर्थो पे जाएगा, मेटा पे जाएगा या पैरा पे जाएगा, ये Y decide नहीं करता है. ये सिर्फ X decide करेगा कि Y कहाँ पर जाएगा. Y की प्रॉपर्टी नहीं है, Y की प्रॉपर्टी ये डिसाइड नहीं करेगी कि ये ऑर्थो पे जाएगा, मेटा पर जाएगा या पैरा पर जाएगा. इट विल बी ओनली डिसाइडेड बाय X ओनली, नॉट बाय द Y ग्रुप. सो इनकमिंग ग्रुप विल नॉट बी डिसाइडिंग एनीथिंग, इट विल बी डिसाइडेड ओनली बाय द ऑलरेडी प्रेजेंट ग्रुप. इनकमिंग ग्रुप डज नॉट डिसाइड position of substitution. Incoming group does not decide the position of substitution both in meta directing as well as in ortho para directing.
मैं ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग के एग्जांपल्स वी कैन हैव इट एज ओएच एनएच2 एनआर2 दैट इज सब्स्टिट्यूटेड अमीन्स देन वी कैन हैव हैलोजन्स वी कैन हैव अल्किल ग्रुप्स वी कैन हैव फिनाइल रिंग्स बिकॉज फिनाइल रिंग्स भी डबल बॉन्ड्स होते हैं सो वो इजीली डोनेटेबल होते हैं वी कैन हैव ओ माइनस ऑक्साइड्स फिनॉक्साइड आयन्स देन वी कैन हैव कार्बोक्सिलेट्स ऑल्सो कार्बोक्सिलेट्स चलेंगे लेकिन कार्बोक्सिल एसिड नहीं चलेगा कार्बोक्सिलेट्स विल बी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग बट सी ओ ओ एच विल बी मेटा डायरेक्टिंग सो पी एच पर भी डिपेंड करेगा ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स में या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स में एग्जाम्पल्स वी कैन हैव इट एज नाइट्रो वी कैन हैव सी एच ओ वी कैन हैव कीटोन्स देन वी कैन हैव सी ओ ओ एच यहाँ पे सी ओ ओ माइनस एक्टिवेटिंग होता है सी ओ ओ एच डीएक्टिवेटिंग होता है वी कैन हैव सी ओ ओ आर एस ओ थ्री एच साइनाइड देन एन आर थ्री प्लस NR2 and NH2 activating होते हैं लेकिन NR3 plus में जो lone pair of electrons है वो already जा चुका है positive charge है so ये deactivating हो जाता है so we can have it examples like this many examples are present for activating as well as deactivating groups जो deactivating groups होते हैं ये हमेशा meta directing groups होते हैं they will be directing the functional group incoming functional group at meta positions only लेकिन यहां पर हमें एक बात ध्यान में रखनी है कि ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप्स हो या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स हो दैट इज आइदर एक्टिवेटिंग ग्रुप हो या डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो ये सिर्फ ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर ही एक्ट करते हैं एक्टिवेटिंग ग्रुप्स होते हैं वो ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाते हैं और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स जो होते हैं वो ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम करते हैं बाकी मेटा पोजीशन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इनसे इफेक्ट नहीं होती है दोनों से मेटा पोजीशन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑलमोस्ट सिमिलर रहती है इट इज नॉट मच इफेक्टेड बाय द एक्टिवेटिंग और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स सिर्फ एक्टिवेटिंग ग्रुप ऑर्थो पैरा पोजीशन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाते हैं जिससे कि उनका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मेटा से ज्यादा हो जाता है और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स ऑर्थो पैरा पोजिशन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम करते हैं जिससे कि ऑर्थो पैरा पोजीशन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मेटा से कम हो जाती है सो दिस इज व्हाट इज द डिफरेंसेस बिटवीन द ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप्स एज वेल एज द मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स सो वी हैव दिस मच फॉर मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन रिंग्स दिस मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन रिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट क्लासेस ऑफ कंपाउंड्स वेयर the different reactions can occur and what will be the influence of that particular substituent which is already present in the benzene ring how different functional groups can be brought into particular positions that is very much important yahan pe agar aur meta position par koi functional group lana hai ya ortho ya para position par koi functional group lana hai to we will need first a particular functional group if it is present already in that then that can be used as a handle jisse ki usko use karke hum incoming group ko ek particular position par hum la sakte hain so that is what the use of this mono substituted benzene ring ka electrophilic substitution reactions so this was for this mono substituted electrophilic substitution reactions thank you